हेलो एवरीवन, हेलो बच्चों। आज हम लोग करने वाले हैं आपकी क्लास 4 की इंग्लिश की मेरीगोल्ड की बुक की यूनिट नंबर 1 का चैप्टर नंबर 2। हम चैप्टर नंबर 1 ऑलरेडी कर चुके हैं। उसका नाम क्या था? वेक अप, उठ जाओ। वो हम लोग कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने मेरी वो वाली वीडियो नहीं देखी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज़ जाओ वहाँ पर देखो। बहुत अच्छे से, बहुत इंटरेस्टिंगली मैंने आपको वो चैप्टर समझाया हुआ है। ऐसे ही आज हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 2। नेम ऑफ द चैप्टर इज नेहाज अलार्म क्लॉक। क्या नाम है इस चैप्टर का? नेहाज अलार्म क्लॉक। हमेशा की तरह हम लोग क्या करेंगे? पैराग्राफ वाइज पहले पढ़ेंगे। आप लोग मेरे साथ साथ इंग्लिश पढ़ना, अपने इस चैप्टर को, अपने इस पैराग्राफ को, और फिर हम लोग इसका हिंदी मतलब समझेंगे। तो चलो अब बिना किसी देरी के अपने इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले चैप्टर का नाम है नेहाज अलार्म क्लॉक। देखो, जब जब भी ऐसे यहाँ पे लिखा है ना, देखो नेहाज मतलब नेहा की। जब ऐसे करके ऐसे ऐसे एपोस्ट्रॉफ देकर इसे हम बोलते हैं एपोस्ट्रॉफ। ठीक है, तब जब ऐसे एपोस्ट्रॉफ देकर एस लिखा हो तो उसे हम का या की बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर है नेहा की अलार्म क्लॉक। देखो आजकल तो हम लोगों के यहाँ सबके पास अच्छे अच्छे फ़ोन हैं। सबके फ़ोन में अलार्म लग जाते हैं। हम लोग रात को लगा के सोते हैं, आपके पापा मम्मी, और 6 बजे उठ जाते हैं, है ना। तो उन्हें अलार्म किसी क्लॉक की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन उस टाइम पे ये जब ये चैप्टर लिखा गया है तब यहाँ पर इस तरीके की अलार्म क्लॉक हुआ करती थी, जिसमें कि सुबह सुबह उठने के लिए अलार्म लगाया जाता था। ठीक है, तो उसी के बारे में ये चैप्टर है। और ये बच्ची है नेहा, किस तरीके से इसका इस अलार्म क्लॉक के साथ, अलार्म के साथ, उठने के साथ रिश्ता होता है, उसी के बारे में ये चैप्टर आपका होने वाला है। तो हमने देख लिया हमेशा की तरह कि आखिर हम इस चैप्टर में पढ़ने क्या वाले हैं। नेहा की अलार्म क्लॉक के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलो अब हम लोग चैप्टर पढ़ते हैं। फर्स्ट पैराग्राफ है, देखो नैरेटर। यहाँ पे एक वर्ड लिखा है NARRATOR, नैरेटर। नैरेटर का मतलब क्या होता है बच्चों? जो स्टोरी टेलर होता है, जो कहानी सुनाने वाला। स्टोरी मतलब कहानी और टेलर मतलब सुनाने वाला। तो नैरेटर का मतलब क्या होता है? कहानी सुनाने वाला। तो यहाँ पर क्या है? यहाँ पर नैरेटर लिखा है मतलब जो इंसान, जो ऑथर है, जो आपको कहानी सुना रहा है, वो ये बोल रहा है। अब यहाँ पर पूरे चैप्टर में हमें 2 इंसान देखने को मिलेंगे। एक होगा नैरेटर, कुछ बातें नैरेटर कहेगा मतलब जो कहानी सुनाने वाला है, और कुछ बातें नेहा कह रही है, जो ये बच्ची है जिसकी अलार्म क्लॉक की हमने बात करी। समझ में आया? अब हम लोग पढ़ते हैं। देखो नैरेटर जो है वो क्या कह रहा है? रिंग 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 ऑफ goes the alarm clock at 6 in the morning. Neha makes a face and covering her ears with a pillow snuggles under the warm blanket, but she knows she has to get up. She mutters, क्या बोलते हैं इसको? mutters to herself. अब समझते हैं क्या है इसमें। जो नरेटर है वो कह रहा है, जो कहानी सुनाने वाले हैं वो कह रहे हैं रिंग रिंग रिंग। जैसे अलार्म क्लॉक बजती है ना, रिंग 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 रिंग, ट्रिन ट्रिन होती है ना। देखो ट्रिन ट्रिन जो होती है साइकिल की आवाज़ होती है ना। आप लोगों ने पढ़ा होगा अपने क्लास 3 में माई बाइसिकल वाले चैप्टर में। देखो यहाँ पर अलार्म क्लॉक है, वैसे रिंग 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 करेगी, ऐसे आवाज़ निकल रही है इसके अंदर से। आवाज़ कैसी होती है? रिंग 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 की। ठीक है, ऑफ गोज द अलार्म क्लॉक। तो अलार्म क्लॉक, अलार्म जो क्लॉक है उसकी आवाज़ आ रही है रिंग रिंग रिंग। कब आ रही है? देखो एट 6 in the morning। एट 6 in the morning का क्या मतलब है? सुबह। मॉर्निंग मतलब सुबह, तो एट 6 मतलब 6 बजे। क्या हो रहा है? सुबह 6 बजे जो अलार्म क्लॉक है वो रिंग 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 हो रही है। समझ में आया? कितने बजे? देखो 6 बजे। ठीक है, फिर देखो क्या है? नेहा मेक्स अ फेस। अब जो नेहा है वो एक मुंह बनाती है। अच्छा देखो, जब भी हम लोगों को ऐसे सुबह सुबह उठना होता है, जैसे आप लोग स्कूल जाते हो तो आप लोगों को सुबह अगर मम्मा उठाती हैं, ठंड है
और ठंड में आपको मम्मा उठा रही है, उठो उठो स्कूल जाना है, 6:30 बजे उठा रही है, 7 बजे उठा रही है, तो आप ऐसे मुंह से बना लोगे नहीं अभी रुक जाओ ऐसे और सोने दो, ऐसे करके देखो नेहा यहाँ पे मुंह बनाया, ऐसे नेहा फेस बना रही है और क्या कर रही है, एंड कवरिंग हर ईयर्स, कवर मतलब कवर करना अपने हर ईयर्स मतलब कानों को, तो अपने कानों को देखो यहाँ पर जो नेहा है वो कवर कर रही है, मतलब वो ढक रही है, समझे, विद अ पिलो से। लेकिन यहाँ पर देखो क्या दिखा रखा है कि जो पिलो से, ये पिलो रखा हुआ है उसके ऊपर, ये ब्लैंकेट है, ये पिलो है, वो पिलो से जो अपने कान है उनको कवर कर रही है। क्यों कर रही है कवर? ताकि वो उसको अलार्म क्लॉक की आवाज सुनाई ना दे, समझे, ठीक है। बट शी नोज शी हैज टू गेट अप, अब देखो क्या बोल रहे हैं, बट मतलब लेकिन, शी नोज उसे पता है, शी हैज टू गेट अप उसे उठना पड़ेगा, मतलब उसे पता है कि उसे उठना तो पड़ेगा, आपको पता है आपको स्कूल तो जाना है तो उठना तो पड़ेगा, चाहे आप मुंह बना लो, चाहे आप कुछ भी कर लो। ओ सॉरी, यहाँ पर हमने ना एक लाइन मिस कर दी, स्नगल्स अंडर द वार्म ब्लैंकेट, इसका मतलब क्या है, देखो जब भी ठंड हो रही होती है तो हम अपने आप को ऐसे छुपा लेते हैं, वार्म जो गर्म ब्लैंकेट, वार्म मतलब गर्म, ब्लैंकेट मतलब जो ब्लैंकेट होता है हमारा, है ना, तो वो क्या कर रही है, जो नेहा है वो अपने फेस बनाती है, मुंह बनाएंगी, मुंह बनाकर अपने ईयर्स को, अपने कानों को वो कवर कर रही है, किससे, एक पिलो से, और क्या कर रही है, पिलो मतलब तकिया, तो उससे वो कवर कर रही है, और स्नगल्स अंडर द वार्म ब्लैंकेट मतलब उस जो गर्म ब्लैंकेट है उसके अंदर वो छुप से जाती हैं और खुद को कंफर्टेबल सा फील कराती है, समझे। फिर उसके बाद है बट शी नोज, लेकिन उसे पता है, शी हैज टू गेट अप कि उसे उठना तो पड़ेगा। शी मटर्स टू हर सेल्फ, मटर का मतलब क्या होता है कि थोड़ी धीमी आवाज में, शांत आवाज में बोलना, तो ऐसे यहाँ पर क्या कर रही है, शी मटर्स टू हर सेल्फ, वो खुद से ये कह रही है कि उठना तो पड़ेगा, है ना। तो देखो इसमें क्या था, जैसे कि हम लोग भी, आप बच्चे जैसे कि उठते हो तो उठने से पहले आपकी मम्मा आपको उठाएंगी, आप मुंह बनाओगे, है ना, वो आवाज़ लगाएंगी बार बार, तो अपने आप कानों को कवर कर लोगे पिलो से, क्योंकि अलार्म तो नहीं बज रहा। अगर आप अलार्म की बात करें तो क्या पता आप अलार्म से भी ऐसे कान कवर कर लो, आप ऐसे ब्लैंकेट के अंदर छुप जाओगे, खुद को कवर कर लोगे, लेकिन पता तो है ना आपको कि उठना तो है, तो वो खुद से यही कहती है कि भाई उठना तो है, धीरे सी आवाज में कहती है, समझे। फिर अगर बात करें हम नेहा की, नेहा देखो क्या कह रही है, दिस अलार्म क्लॉक ऑलवेज रिंग्स एट 6 एंड पुल्स मी आउट ऑफ द बेड, इट्स सो अनफेयर, ओह how I would love to sleep a little longer in the morning. I wish this clock would forget its job sometimes. देखो क्या बोल रही है नेहा यहाँ पर, जो बच्ची है, जो उठ नहीं पा रही है आप ही की तरह, तो वो क्या कह रही है, दिस अलार्म क्लॉक ऑलवेज रिंग्स एट 6, ये जो अलार्म क्लॉक है, दिस अलार्म क्लॉक मतलब ये अलार्म क्लॉक, ऑलवेज मतलब हमेशा, रिंग करती है कब, 6 बजे, एंड और क्या करती है, पुल्स मी आउट ऑफ द बेड, मुझे बेड से हटा देती है, मुझे बेड से खींच लेती है, क्योंकि अगर अलार्म बजेगा तो आपको उठना पड़ेगा, तो वो यही कह रही है, यह अलार्म क्लॉक हमेशा 6 बजे बज जाता है और मुझे बेड से खींच लेता है, मुझे बेड से हटा देता है, समझे। इट्स सो अनफेयर, यह बहुत गलत बात है, यह बहुत गलत बात है। ओ हाउ आई वुड लव टू स्लीप अ लिटिल लॉन्गर, मुझे कितना पसंद है, ओ हाउ आई वुड लव टू स्लीप, मुझे कितना ज़्यादा पसंद है, थोड़ा सा और, स्लीप मतलब सोना, अ लिटिल लॉन्गर थोड़ी देर और, इन द मॉर्निंग मतलब सुबह, मुझे इस 6 बजे के बाद कितना पसंद है कि मैं थोड़ी सी देर और सो जाऊं। आई विश दिस क्लॉक वुड फॉरगेट इट्स जॉब समटाइम्स, मैं आशा करती हूँ, आई विश मतलब मैं आशा करती हूँ कि यह जो क्लॉक है, दिस क्लॉक, यह क्लॉक, वुड फॉरगेट मतलब भूल जाना, तो यह जो क्लॉक है ये भूल जाए अपनी ये जॉब का क्या मतलब है, जो ये बजती है ना 6 बजे, जो 6 बजे इसकी क्लॉक शुरू हो जाती है, तो ये उसकी क्या है, ये जॉब है, ये उसका काम है, तो ये अपनी जॉब भूल जाए, समटाइम्स मतलब कभी कभी,
समझे क्या हो रहा है? नेहा यहाँ पर कह रही है ये अलार्म क्लॉक हमेशा 6 बजे बज जाती है, शुरू हो जाती है और मुझे मेरे बेड से उठा देती है, खींच लेती है। यह बहुत गलत बात है। मुझे कितना ज़्यादा पसंद है सुबह सुबह थोड़ी सी देर और सोना। मैं आशा करती हूँ कि यह क्लॉक कभी कभी अपना काम करना भूल जाए। समझे? अब यहाँ पे नरेटर कह रहे हैं, जो कहानी सुनाने वाले हैं वो कह रहे हैं समथिंग फॉल्स। नेहा स्माइल्स मतलब कुछ गिरा, समथिंग मतलब कुछ और फॉल मतलब गिरना, तो कुछ गिरा। नेहा स्माइल करती है। नेहा मतलब देखो अब आगे वो कह रहे हैं कि अब क्या होता है कि ये क्या है, एक तरीके से पहले नरेटर कुछ कह रहे हैं तो आपस में कहानी सुना रहे हैं दोनों। तो अब नरेटर यहाँ पर कह रहे हैं उसके आगे की कहानी के रूप में कि समथिंग फॉल्स, नेहा स्माइल करती है, फिर मतलब कुछ गिर जाता है तो नेहा स्माइल करती है। क्या गिरा है ऐसा देखते हैं चलो। अब नेहा क्या कह रही है, ओह माई क्लॉक हैज़ फॉलन, हाउ हैप्पी आई एम, टुमारो आई कैन गेट अप लेट। भाई आज ओ मेरी क्लॉक, माई क्लॉक हैज़ फॉलन, मेरी क्लॉक गिर गई। अब गिर गई तो हम मान लेंगे कि वो टूट गई, ठीक है। अगर गिर गई तो हम क्या मानेंगे कि वो टूट गई है ना, वो खराब हो गई, कोई दिक्कत आ गई उसके अंदर। तो वो क्या कह रहे हैं, माई क्लॉक हैज़ फॉलन। वो नेहा कह रही है मेरी क्लॉक गिर गई। हाउ हैप्पी आई एम, मैं कितनी खुश हूँ। हैप्पी मतलब खुश, तो मैं कितनी खुश हूँ। टुमारो आई कैन गेट अप लेट, टुमारो मतलब कल। आप लोगों को कल स्कूल जाना है, कल 18 तारीख है, तो उसे हम क्या कहेंगे, टुमारो, ठीक है। तो टुमारो आई कैन गेट अप लेट, कल मैं लेट मतलब देर से उठ सकती हूँ। गेट अप मतलब उठना। तो यहाँ पर क्या कह रही है, मेरी क्लॉक गिर गई है, मैं कितनी खुश हूँ, अब कल मैं लेट देर से उठ सकती हूँ, है ना, ऐसे ही होता है। अच्छा अब देखो क्या है, फिर नैरेटर क्या कह रहे हैं, अगली बार क्या होगा। नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज नो अलार्म, सो नेहा स्लीप्स एंड स्लीप्स। अब देखो अगली सुबह, नेक्स्ट मतलब अगली, मॉर्निंग मतलब सुबह, देयर इज नो अलार्म, अब कोई भी अलार्म नहीं है, मतलब अगली सुबह। आज 17 डेट है, ठीक है, तो आप हम मानेंगे आज 17 अगस्त है। तो वो कह रहे हैं कि आज के दिन तो अब स्नेहा को अलार्म क्लॉक ने उठा दिया, ये सब सीन हो गया। अब क्या हुआ, आज क्लॉक गिर गई। अब नेहा कह रही है कि अब मैं कल मतलब 18 तारीख को मैं लेट उठूंगी आराम से। अब वो कल की बता रहे हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज नो अलार्म मतलब 18 डेट है, अब आज कोई भी अलार्म नहीं है। सो नेहा स्लीप्स एंड स्लीप्स, अब नेहा क्या करेगी, वो सोएगी और सोएगी, बस सोती रहेगी सोती रहेगी। तो बस नेहा क्या करेगी, सोएगी सोएगी, है ना, ऐसे होता है। अगर आप संडे हो तो आप भी सोते रहोगे ना, बहुत लेट से उठोगे, ऐसे ही। लेकिन अब देखो क्या होगा, अब कहानी में ट्विस्ट है। द स्मॉल चर्पी बर्ड्स, द स्मॉल चर्पी बर्ड्स which come to the window sill every morning find नेहा still sleeping। देखो क्या हो रहा है, अब द स्मॉल जो छोटी छोटी सी चर्पी बर्ड्स हैं। चर्पी बर्ड्स का क्या मतलब है, जो चिड़ियों की आवाज़ होती है, जो चिड़ियों की आवाज़ को हम क्या कहते हैं, चर्प कहते हैं, और बर्ड्स मतलब चिड़िया। तो यह आवाज़ करती हुई चहचहाती हुई जो चिड़िया हैं वो क्या करती हैं, विच कम टू द विंडो, वो विंडो की सिल पर, सिल मतलब क्या, जो आपको ये दिख रहा है ये वाला हिस्सा, तो ये विंडो की सिल पर आ जाती हैं और उससे अंदर भी आ जाती हैं। कम टू द विंडो सिल हर सुबह, एवरी मॉर्निंग, जो कि हर सुबह इस तरीके से आती हैं विंडो की सिल पर, हर सुबह वो आती हैं। कौन, चहचहाती हुई चिड़िया। वो क्या देख रही हैं, फाइंड नेहा स्टिल स्लीपिंग, उन्होंने क्या देखा कि नेहा स्टिल मतलब अब भी सो रही है। समझे? देखो ये चैप्टर थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन समझाऊंगी बहुत अच्छे से, एक एक वर्ड को, एक एक लाइन को रिपीट कर करके। आपको आई थिंक ऐसा कहीं नहीं मिलेगा। प्लीज़ आप लोग वीडियो को एंड तक देखना, बहुत अच्छे से चैप्टर आपको समझ में भी आएगा और इंटरेस्टिंग भी लगेगा, और बाद में इसकी एक्सरसाइज भी करेंगे ना हम। चलो देखते हैं आगे क्या है। अभी तक हमने क्या देखा कि भाई अब जो नेहा है वो अलार्म क्लॉक तो टूट चुकी है, तो अब वो सोच रही है कि अब मैं कल लेट उठूंगी। लेकिन कल क्या होता है, अगले ही दिन अब यहाँ पर चिड़िया आ जाती हैं। चिड़िया उसकी विंडो की सिल पर आती हैं, उससे अंदर आती हैं और उसके पास पास चहचहाने लगती हैं। अब इससे क्या होगा देखो,
बर्ड्स, बर्ड्स आएंगी, बर्ड्स कुछ कह रही हैं, बर्ड्स क्या कह रही हैं, वेक अप डियर, वेक अप फास्ट। वेकअप मतलब उठो प्यारे, डियर मतलब प्यारे, देखो तो प्यारे उठो, वेकअप फास्ट, फास्ट मतलब जल्दी, वेकअप मतलब उठो। तो जो बर्ड्स हैं, जो चिड़िया हैं, वो आएंगी अंदर और क्या कहेंगी, डियर प्लीज उठो, जल्दी उठो। ठीक है, अब क्या हो रहा है, नरेटर कह रहे हैं नेहा गेट्स अप विद अ स्टार्ट। अब नेहा क्या करती है, नेहा अब उठ जाती है, नेहा क्या करेगी, नेहा अब उठ जाती है। अब देखो, अब क्या नेहा क्या कह रही है, ओ नो इफ इट्स नॉट द अलार्म क्लॉक इट्स दीज बर्ड्स, वाई डोंट दे लीव मी अलोन। अब देखो नेहा क्या कह रही है, ओ नो यार, मतलब इफ इट्स नॉट द अलार्म क्लॉक, अगर आज अलार्म क्लॉक नहीं है, वो क्या कह रही है, अगर आज अलार्म क्लॉक नहीं है, इट्स दीज बर्ड्स, अब आज यह बर्ड्स है, आज ये चिड़ियां हैं इतनी सारी, वाई डोंट दे लीव मी अलोन, आखिर ये मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ती। लीव मतलब छोड़ना, अलोन मतलब अकेला, और मी मतलब मुझे, तो वो कह रही है दे मतलब जो यहाँ पर ये चिड़ियां हैं। तो जो नेहा है वो कह रही है ओ नो, अगर आज अलार्म क्लॉक नहीं है तो आज ये चिड़ियां हैं इतनी सारी, आखिर ये मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ देती, ऐसे नेहा कह रही है। अब नरेटर क्या कह रहे हैं, even this wish of Neha's comes true. The next morning there is not only no alarm clock, there are no birds either. देखो क्या हो रहा है, जो नरेटर है वो कह रहे हैं इवन, इवन मतलब आखिर अब ये विश भी, इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम्स ट्रू, मतलब आखिर अब जो है नेहा की जो ये वाली विश थी, जो ये वाली इच्छा थी, ये भी ट्रू हो जाती है, सच्ची हो जाती है। देखो आप याद करो, इससे पहले नेहा ने क्या विश मांगी थी कि काश ये अलार्म क्लॉक ना हो, अपनी जॉब ये भूल जाए, तो वो जॉब भूली क्या, वो तो टूटी गई, वो गिर गई तो वो खराब हो गई। अब नेहा ने विश मांगी कि अब ना मतलब अलार्म क्लॉक ना रहे, तो अलार्म क्लॉक नहीं रही, अलार्म क्लॉक की जगह कौन आ गया, बर्ड्स आ गई। अब बर्ड्स थी तो बर्ड्स ने उसको उठाया नेहा को, तो अब नेहा इन बर्ड्स को कह रही थी कि यार ये बर्ड्स मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ देती। तो अगले दिन क्या होगा, नेहा की ये वाली जो इच्छा थी वो भी पूरी हो जाती है, सच्ची हो जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग मतलब अगली सुबह क्या होगा, बर्ड्स के बाद, बर्ड देखो 17 को जो हमारी नेहा थी उसको किसने उठाया, अलार्म क्लॉक में उनने उठाया। 18 को हमारी नेहा को बर्ड्स ने उठाया। अब उसने उस दिन कहा कि यार ये बर्ड क्यों नहीं अपनी क्या नाम है, बर्ड्स क्यों मुझे अकेला नहीं छोड़ती। 17 को उसने कहा था कि अलार्म क्लॉक क्यों नहीं ख़राब हो जाती, क्यों नहीं अपनी जॉब भूल जाती। तो 18 को अलार्म क्लॉक तो रही नहीं, बर्ड्स ने उठाया। अब वो बोल रही कि आखिर ये बर्ड्स भी क्यों नहीं ख़राब हो जाती, ये बर्ड्स भी क्यों नहीं मुझे अकेला छोड़ देती। तो अब 19 को क्या होगा, अब 19 की बात करते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज़ नॉट ओनली नो अलार्म क्लॉक, सिर्फ अलार्म क्लॉक ही नहीं थी बल्कि देयर आर नो बर्ड्स आइदर, बल्कि 19 तारीख को, मतलब हम एग्जाम्पल के रूप में लेके चल रहे हैं, ठीक है, 17, 18, 19, 20, बस आप लोग चैप्टर को समझो कि यहाँ पर अब क्या हो रहा है कि नेहा की ये वाली विश कि बर्ड्स क्यों नहीं अपनी जॉब भूल जाती, ये मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ देते, ये जॉब भी, ये जो उसकी इच्छा थी ये सच हो जाती है। और अगली सुबह वहाँ पर अलार्म क्लॉक ही नहीं बल्कि बर्ड्स भी नहीं होती, मतलब चिड़िया भी नहीं है। अब आखिर नेहा उठेगी कैसे, देखते हैं कैसे उठेगी। बट देयर इज समवन एल्स हु डज नॉट वांट हर टू मिस द स्कूल बस। कैन यू गेस हु इट इज, द बिग ब्राइट सन, ही फिल्स नेहाज रूम विद अ वार्म स्माइल। देखो क्या बोल रहे हैं, अब यहाँ पे 19 को मतलब एग्जाम्पल के रूप में, अब यहाँ पर देखो अलार्म क्लॉक भी नहीं है और यहाँ पर अब बर्ड्स भी नहीं है, नो बर्ड्स नो अलार्म क्लॉक, अब कौन उठाएगा। बट लेकिन देयर इज समवन एल्स, अभी भी कोई है, बट देयर इज समवन एल्स, कोई है जो कि नहीं चाहता, हु डज नॉट वॉन्ट, जो नहीं चाहता कि जो नेहा है वो क्या करे, वॉन्ट हर टू मिस द स्कूल बस, कि वो अपने स्कूल बस को मिस कर दे, मतलब उसकी बस छूट जाए। आप लोग घर से जाते हो, अगर आपका स्कूल थोड़ा दूर है तो आपको लेने के लिए बस आती है, अगर आप लोग नहीं उठोगे तो आपकी बस छूट जाएगी। लेकिन यहाँ पर भी बोल रहा है नरेटर कि यहाँ पर कोई है ऐसा जो नहीं चाहता कि वो अपनी स्कूल बस छोड़े,
कैन यू गेस, क्या आप गेस कर सकते हो कि वो कौन है? द बिग ब्राइट सन, बड़ा सा शाइन करता हुआ ब्राइट सा सन, सूरज। अब सुबह सुबह सूरज तो आएगा ना, चांद तो नहीं आएगा। चंदा मामा तो रात को आते हैं और सूरज दादा सुबह आते हैं। तो अब सुबह कौन आएंगे? हमारे सन आ जाएंगे, बड़े से ब्राइट करते हुए, शाइन करते हुए सन। वो क्या करेंगे? ही फिल्स नेहाज रूम विद अ वार्म स्माइल। आप यहाँ पे देखो कैसे हंसते हुए, प्यारे से हंसते हुए किस तरीके से ये आते हैं और नेहा के रूम को अपनी शाइन से वो भर देते हैं। अब क्या होगा? नेहा, ओ माई आईज, नाउ इट्स द सन वेकिंग मी अप, वाई कांट ही लेट मी बी। अब वो कह रहे हैं, नेहा कह रही है, ओ मेरी आंखें। अब अगर आंखों पे आपकी रोशनी लगेगी इतनी तेज, आपको ऐसा लगेगा ओफो यार ये आंखें कैसी चमचमा रही है, क्या हो रहा है? तो वो देखती है, नाउ इट्स द सन, अब ये है सन है, अब ये सूरज है, वेकिंग मी अप, जो मुझे उठा रहा है। अब कौन है? अब ये सूरज है जो मुझे उठा रहा है। वाई कांट ही लेट मी बी, आखिर अब ये मुझे क्यों नहीं सोने देता, आखिर ये मुझे क्यों नहीं सोने देता, ये कह रही है। अब बात करते हैं नैरेटर की। अब नैरेटर कुछ कह रहे हैं, क्या कह रहा है नैरेटर? इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम्स ट्रू, नेक्स्ट मॉर्निंग द सन इज बिहाइंड द क्लाउड्स, सो नेहा स्नोर्स टिल शी हियर्स हर मदर्स वॉइस। अब देखो क्या हो रहा है। अब हमने क्या देखा था? 18 को देखो, यहाँ पे हमने क्या देखा था कि लेट मी शो यू, हमने यहाँ पे देखा था, है ना, कहाँ गया? अभी रुको, आ गया, ठीक है। देखो हमने देखा था 17 को अलार्म क्लॉक ने उठाया, 18 को बर्ड्स ने उठाया, फिर उसने बोला आखिर ये बर्ड्स मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ते। अब 19 को बर्ड्स भी नहीं थी, अलार्म क्लॉक भी नहीं थी, तो किसने उठाया? सन ने उठाया। 19 को किसने उठाया? सन ने। तो अब क्या बोला नेहा ने? यार ये आखिर ये सन मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ता। तो अब 20 को क्या होगा? अब ये सन भी नहीं आएगा, तो अब कौन उठाएगा? मदर उठाएंगी। 20 को कौन उठाएगा? मदर उठाएंगी। अब देखो क्या हो रहा है, क्या कह रही है? इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम ट्रू, जो उसने बोला कि जो सन है आखिर ये क्यों नहीं चला जाता, तो ये जो नेहा की विश थी ये भी सच हो गई। हमने देखा कि पहले नेहा की विश अलार्म वाली सच हुई, फिर उसकी विश हमारी बर्ड्स वाली सच हुई, फिर उसकी विश सच हुई कि आखिर ये सूरज क्यों नहीं चला जाता, तो उसकी सारी विश सच हो रही हैं। ऐसे ये वाली विश उसकी सच हो गई। नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, जो सन था, जो सूरज था, इट इज बिहाइंड द क्लाउड्स, क्लाउड्स के पीछे था। आपने देखा होगा ना, कई बार अगर मौसम थोड़ा सा बारिश का सा हो रहा होता है तो सूरज जो है वो छुप जाता है बादलों के पीछे, ठीक है, तो बादल आगे आ जाते हैं तो हमें सूरज की किरणें इतनी महसूस नहीं होती, इतनी नहीं दिखती। ऐसे ही यहाँ पर हुआ आज। अब 20 का डेट को क्या हुआ? अब जो सन है वो भी क्लाउड्स के पीछे था। बिहाइंड मतलब पीछे, तो क्लाउड्स के बादलों के पीछे था। अब क्या होगा? सो नेहा स्नोर्स, स्नोर का मतलब क्या होता है? थोड़े से खर्राटे लेना, थोड़े थोड़े से, तो उसे हम बोलते हैं स्नोर, मतलब खर्राटे, ठीक है। तो हम नेहा जो है वो अभी तक भी सो रही है, मान लो खर्राटे ले रही है। टिल, कब तक? जब तक शी हियर्स हर मदर्स वॉइस, जब तक उसने अपनी मम्मा की आवाज़ नहीं सुन ली। अब क्या होगा? अब कौन उठाएगा उसको? उसकी मम्मा ने उठा दिया इस बार, है ना। मदर, मदर क्या कह रही है? वेक अप स्लीपी हेड, यू विल मिस द बस। क्या कह रही है मदर? वेक अप, उठ जाओ। स्लीपी हेड हमने पढ़ा था लास्ट चैप्टर में, स्लीपी हेड क्या होता है? तुम सोते हुए से उठ जाओ अब, है ना। यू विल मिस द बस, तुम अपनी बस मिस कर दोगे, छोड़ दोगे अपनी बस। अगर तुम ऐसे सोते रहोगे तो अपनी बस छोड़ दोगे। कौन बोल रही है? मदर बोल रही है। अब नेहा क्या कह रही है? ओ नो, वाई डज मदर हैव टू वेक मी अप। अब आखिर मम्मा क्यों चाहती है मुझे उठाना? भाई वो सबको, वो सबके लिए कह रही है, अलार्म हो, बर्ड्स हो, सन हो, अब मम्मा है तो मम्मा के लिए कह रही है। आगे वाई डज मदर हैव टू वेक मी अप, आखिर मम्मा को मुझे उठाना क्यों है, ऐसे वो कह रही है। अब नैरेटर देखो क्या कहेगा, देयर इज नो एस्केप नाउ, अब बचने की कोई भी जगह नहीं है, अब बच नहीं सकती। अब तो मम्मा ने उठा दिया, है ना। कभी उसको अलार्म क्लॉक उठा रही थी, अगले दिन फिर वो बर्ड्स, फिर सन, अब उसे मम्मा ने उठाया, अब वो बच नहीं सकती। अब क्या होगा? नेहा गेट्स अप एंड गेट्स
रेडी। अब नेहा उठेगी और हर दिन की तरह रेडी हो जाएगी। पहले अलार्म क्लॉक थी, उसके बाद रेडी हुई। फिर बर्ड्स थी अगले दिन, फिर उनके उठी तब रेडी हुई। फिर सन आया अगले दिन 19 डेट को, तब फिर उठी गई बेचारी, फिर रेडी हो गई। अब 20 को उसकी मम्मा ने उठा दिया। अब तो बच नहीं सकती, अब उसे अब भी उठना पड़ेगा और रेडी होना पड़ेगा। तो नेहा उठेगी और रेडी हो जाएगी। कैन यू इमेजिन वॉट हैपन्स द नेक्स्ट डे? क्या आप इमेजिन कर सकते हो, क्या आप सोच सकते हो वट हैपन्स द नेक्स्ट डे? अगले दिन क्या हुआ होगा, मतलब 21 को अब क्या हुआ होगा, क्या आप सोच सकते हो? नेहा वेक्स अप विद अ स्टार्ट, मतलब क्या है, नेहा खुद ही उठ जाती है। नेहा उठ जाती है। हर वॉच सेज इट इज 6 o'clock, और अपनी वॉच में देख रही है। देखो अलार्म क्लॉक में नहीं देख रही है, वो अपनी वॉच में देख रही है, क्योंकि उसकी अलार्म क्लॉक ऑलरेडी गिर चुकी है, तो वो हम मान रहे हैं कि वो टूट चुकी है। तो अपनी वॉच में देखती है और उसकी वॉच क्या कह रही है कि 6 बजे हैं। मतलब जैसे हम वॉच में देखेंगे और हमें दिखेगा ना कि 6 बज रहे हैं, तब दिख जाएगा। तो ऐसे नेहा उठती है। अब देखो यहाँ पर हमने नेक्स्ट डे की बात करी, तो अगले दिन से यहाँ पे शुरू हो चुका है। अगले दिन नेहा को ना तो अलार्म क्लॉक ने उठाया, ना बर्ड्स ने, ना सन ने, ना मदर ने। आखिर किसने उठाया, अभी देखते हैं। नेहा वेक्स अप, नेहा उठ जाती है और वह देखती है कि उसकी वॉच क्या कह रही है। जो उसकी वॉच है, आपके घर में वॉच लगी है ना, दीवार पे जैसे वॉच होती है, तो वो लगी है और उसकी वॉच क्या कह रही है, इट इज 6 o'clock, की 6 बज गए हैं। मतलब वॉच में 6 बजे हुए हैं। अगर डिजिटल है तो ऐसे बजे हुए हैं, और अगर नहीं है तो ऐसे करके बजे हुए हैं 6, है ना। यहाँ पे 12 होता है और यहाँ पे 6 होता है, तो वो देख रही है कि भाई 6 बज चुके हैं। शी कॉल्स आउट टू हर मदर। कॉल्स आउट मतलब आवाज़ लगाना, तो वो अपनी मदर को, अपनी मम्मा को आवाज़ लगाती है। अब देखो क्या हो रहा है, नेहा कहती है, माँ हु वोक मी अप टूडे। टुडे मतलब आज, टुमारो मतलब कल, मतलब 18 डेट को, कल 18 है तो कल मतलब टुमारो, ठीक है। टुडे मतलब आज, आज क्या है 17। येस्टरडे मतलब एक दिन पहले, मतलब 16 हम मान लेंगे, ऐसे करके होता है, ठीक है। येस्टरडे मतलब एक दिन पहले, टुमारो मतलब एक दिन बाद, और टुडे मतलब आज। समझ में आया? वो कह रही है कि नेहा कह रही है, माँ हु वोक मी अप टुडे, आज मुझे किसने उठाया। नेहा पूछ रही है। अब नैरेटर देखो क्या कहेंगे, मदर स्माइल। अब जो मदर है उसकी वो स्माइल करती है ना। मदर हंसेंगी, मदर स्माइल करेंगी। अब मदर कह रही है, मदर हु एल्स, यू ऑफ कोर्स। किसने उठाया, किसी ने नहीं, तुमने, तुमने खुद ने। हु एल्स किसने, यू ऑफ कोर्स, सिर्फ और सिर्फ तुमने, तुमने ऑफ कोर्स मतलब तुमने खुद को उठाया। अब भाई अब ये कैसे हो सकता है, हम तो सो रहे हैं, हम कैसे खुद को उठाएंगे? आप यही पूछो कि मैम मैं तो सो रहा हूँ, मैं कैसे खुद को उठाऊंगा? अब बताती हूँ कैसे उठाओगे। तो नेहा कह रही है, आपकी आप ही की तरह वो पूछ रही है, बट आई वॉज स्लीपिंग, लेकिन मैं तो सो रही हूँ ना, मैं तो सो रही थी, तो हाउ कुड आई, तो मैं कैसे उठाऊंगी खुद को? जब मैं सो रही हूँ तो मैं कैसे उठाऊंगी खुद को? कौन पूछ रही है? नेहा पूछ रही है। आप ही की तरह नेहा भी पूछ रही है कि भाई मैं तो सो रही हूँ, तो मैं कैसे उठाऊंगी खुद को? अब देखो मदर क्या कहेंगी, मदर कहेंगी, नाउ टेल मी, अब मुझे बताओ। नाउ टेल मी मतलब अब मुझे बताओ। वाओ, वाई डू यू ईट योर लंच एवरी डे एट 1 in the afternoon? वाई डू यू, क्यों, तुम क्यों, ईट योर लंच अपना लंच करती हो, अपना लंच खाती हो, एवरी डे हर रोज, एट 1 1 बजे दोपहर के। आखिर तुम मतलब अब जो मदर है वो पूछ रही है नेहा से, क्यों तुम 1 बजे ही अपना खाना खाती हो रोज, हर रोज? अब नेहा क्या कहेंगी, आई फील हंग्री, मुझे भूख लगती है, मुझे भूख महसूस होती है, मुझे भूख लगती है। अच्छा, अब मदर पूछ रही है, वाई डू यू स्लीप एट 9 एवरी नाइट? अब आखिर तुम क्यों सोती हो? स्लीप मतलब सोना, तो आखिर अब तुम डेली हर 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 रात को 9 बजे क्यों सोती हो? भाई 9 बजे ही तुम क्यों सोती हो? तो नेहा क्या कह रही है, बिकॉज आई फील स्लीपी, क्योंकि मुझे नींद आती है ना। बिकॉज, क्योंकि आई फील स्लीपी, मुझे नींद आती है। अब मदर क्या कह रही है, देयर इज अ क्लॉक इनसाइड यू विच टेल्स यू when to eat, when to sleep and when to wake up। जो मदर है वो कह रही हैं, there is a clock inside you, भाई तुम्हारे अंदर एक क्लॉक है,
तुम्हारे अंदर, इनसाइड यू मतलब तुम्हारे अंदर एक क्लॉक है विच टेल्स यू, जो तुम्हें बताती है व्हेन टू ईट, कब खाना खाना है, व्हेन टू स्लीप, कब सोना है, एंड व्हेन टू वेक अप, और कब उठना है। कौन कह रही है ये? मदर कह रही है। देखो अभी हम समझेंगे। देखो अब नेहा है, नेहा क्या कह रही है? ओ आई बेटर रश नाउ, अब मैं समझी, अब मुझे लेट हो जाएगा। आई बेटर रश नाउ, मुझे अब जल्दी करनी चाहिए। आई डोंट वॉन्ट टू मिस द बस, अब नेहा कह रही है ठीक है चलो ओके ओके, ओ अब मुझे जल्दी करनी चाहिए, अच्छा होगा कि अब मैं जल्दी करूं। बेटर मतलब बेटर रश नाउ मतलब अच्छा होगा कि अब मैं जल्दी करूं। आई डोंट वॉन्ट टू मिस द बस, मैं नहीं चाहती, आई डोंट वॉन्ट मैं नहीं चाहती क्या, टू मिस द बस की मेरी बस छूट जाए, मैं बस छोड़ना नहीं चाहती। अब मदर क्या कह रही है? रिलैक्स रिलैक्स, टुडे इज संडे, रिलैक्स करो, शांत रहो, आज संडे है ना। नेहा ओ समझे बच्चों? चलो एक बार हम लोग दोबारा से इस पूरे चैप्टर का ओवरव्यू लेते हैं हमेशा की तरह। क्या चैप्टर था हमारा? देखो आप लोगों की वीडियो लंबी हो गई होगी, आई नो, बट आई एम रियली सॉरी, क्योंकि मुझे आप लोगों को समझाना है कि पॉइंट अच्छे से आप लोग अच्छे से समझो, अच्छे से पढ़ो। अब देखो हमने क्या देखा, नैरेटर यहाँ पर क्या कर रहा था? रिंग रिंग रिंग, अलार्म क्लॉक बजती है हर सुबह 6 बजे। नेहा अपना मुंह बनाएगी और अपने कानों को कवर करेगी पिलो से और वार्म ब्लैंकेट में अंदर की तरफ कंफर्टेबल होने के लिए घुस जाएगी। लेकिन उसे पता है कि उसे उठना तो है, वो धीमी सी आवाज़ में खुद से यही कहती है। अब नेहा कहेगी ये अलार्म क्लॉक हमेशा 6 बजे बज जाती है और मुझे बेड से उठा देती है, ये बहुत गलत बात है। मुझे कितना ज़्यादा पसंद है थोड़ी देर और सोना सुबह सुबह। मेरी इच्छा है, मैं आशा करती हूँ, मेरी इच्छा है कि ये जो क्लॉक है ये अपना काम, ये अपनी जॉब कभी कभी भूल जाए। आगे क्या होगा? नैरेटर कहता है कुछ गिरा, तो नेहा स्माइल करती है और नेहा कहती है ओ मेरी क्लॉक ही गिर गई, अब मैं कितनी खुश हूँ, कल मैं देर से उठ सकूंगी। आगे नैरेटर कहते हैं अगली सुबह अब अलार्म क्लॉक तो नहीं होती, तो अलार्म नहीं होता, तो नेहा सोती रहती है। लेकिन तभी क्या होता है, जो छोटी छोटी जो चहचहाती हुई चिड़ियां हैं वो विंडो की खिड़की की सिल पे हर सुबह की तरह आ जाती हैं और अब वो देखती हैं कि नेहा अब भी सो रही है। और बर्ड्स कहती हैं वेकअप डियर, वेकअप फास्ट, अब प्यारे जल्दी उठ जाओ, जल्दी से उठ जाओ। तो नैरेटर कहते हैं कि अब नेहा उठ जाती है और तैयार होएगी। अब नेहा कह रही है ओ नो, अगर आज अलार्म क्लॉक नहीं है तो आज ये चिड़िया है, आखिर ये चिड़िया मुझे अकेला क्यों नहीं छोड़ देती। अब अगले ही दिन नेहा की ये जो इच्छा थी ये भी सच हो जाती है। अगले दिन ना तो अलार्म क्लॉक होती ना ही चिड़िया होती, लेकिन कोई और होता है जो कि चाहता है कि नेहा अपनी स्कूल बस को मिस ना करे। गैस करो कौन होता है ये? तो ये कौन है? बिग ब्राइट सन, बड़ा सा हमारा सूरज है। अब नेहा के ये रूम को अपनी बड़ी सी स्माइल से ये भर देता है, शाइन कर देता है पूरा ही नेहा का रूम। नेहा कहती है ओ मेरी आंखें, आज ये सन है जो मुझे उठा रहा है, आखिर ये क्यों नहीं छोड़ देता। अब नरेटर कहते हैं कि अगले ही दिन नेहा की ये विश भी सच हो जाती है। अगले दिन अब जो सूरज है वो क्लाउड्स के पीछे, बादलों के पीछे छुप जाते हैं। अब ना अलार्म क्लॉक है, ना बर्ड्स हैं और ना ही सन है। तो नेहा सोती रहती है जब तक वो अपनी मम्मा की आवाज़ ना सुन ले। हियर मतलब सुनना। तो जब तक वो मम्मा की आवाज़ ना सुन ले, मम्मा कहेंगी उठ जाओ सोती हुई सी, यू विल मिस द बस, तुम अपनी बस को मिस कर दोगी। नेहा कहती हैं ओ नो, आखिर ये मम्मा को मुझे क्यों उठाना है। अब नरेटर कहते हैं कि अब बचने का कोई भी चांस नहीं है। एस्केप का मतलब होता है बचना, तो अब वह बच नहीं सकती। तो नेहा उठती है हमेशा की तरह और रेडी हो जाती है। क्या अब आप इमेजिन कर सकते हैं कि अगले ही दिन क्या होगा? अब नेहा खुद ही उठ जाएगी और देखेगी कि उसकी वॉच में 6 बजे हैं। अपनी मम्मा को आवाज़ लगाएगी और पूछेगी मम्मा आज मुझे किसने उठाया। उसकी मम्मा हंसेंगी और क्या कहेंगी, किसने, तुमने उठाया, तुमने खुद ने। अब नेहा कह रही है मैं कैसे खुद को उठाऊंगी, मैं तो सो रही थी। तो मम्मा कहेंगी तुम मुझे बताओ आखिर तुम अपना लंच क्यों कर लेती हो 1 बजे ही दोपहर को।
तो नेहा कहती है क्योंकि मुझे भूख लगती है। तो मदर पूछती है आखिर तुम रात को 9 बजे ही क्यों सोती हो? तो नेहा कहती है क्योंकि मुझे नींद आती है। मदर कहती हैं, मम्मा कहती हैं कि तुम्हारे अंदर एक क्लॉक है जो तुम्हें बताती है कि कब खाना है, कब सोना है और कब उठना है। नेहा कहती है ओ ओके ठीक है, मैं समझ गई, लेकिन अब मुझे जल्दी करनी चाहिए, मैं अपनी बस को छोड़ना नहीं चाहती। तो मम्मा कहती है रिलैक्स करो, आज संडे है। नेहा कहती है ओ। समझ में आया बच्चों? ये आपका एक चैप्टर है जो किसकी ऑथर, जो नरेटर है वो कौन है? गिरजा रानी अस्थाना। समझे? इसमें हम बात करेंगे कुछ नए वर्ड्स की, न्यू वर्ड्स की, नए शब्द। स्नगल मतलब क्या देखा था हमने कि छुप जाना, खुद को कंफर्टेबल कराने के लिए। मटर्स मतलब धीरे धीरे आवाज में बोलना। विंडो की सिल मतलब जो खिड़की की जो सिल होती है वो जो हमने देखी थी। रिलैक्स मतलब शांत शांत। समझ में आया? आई होप आप लोग को ये चैप्टर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं इस वाली वीडियो में एक्सरसाइज नहीं करा रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आप लोग नहीं देखते हो फिर, ठीक है? इसीलिए हम अगली वीडियो में कवर करेंगे इसकी एक्सरसाइजेज। अभी आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगी हो, चैप्टर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए जाना। थैंक यू सो मच बच्चों। चलो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।